अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू कुकिंग डिशेज़ विद अंजुम। आज हम बना रहे हैं बेकरी स्टाइल नान। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आपको हमारी नई रेसिपी की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। इसके लिए हमें चाहिए 1 किलो हम मैदा लेंगे, नमक लेना है 1 टेबल स्पून, एक्टिव ईस्ट लिया है हमने 4 TSP, दही लेंगे 2 टेबल स्पून, 3 टेबलस्पून घी लेंगे, सोडा लेना है 1 TSP, मिल्क पाउडर लेना है 5 टेबलस्पून, एक अंडे की जर्दी लेंगे, सफ़ेद तिल लेना है हमें, आप काली तिल भी ले सकते हैं, और नीम गर्म हमें दूध लेना है 2 कप। दूध का नीम गर्म होना बहुत ज़रूरी है मैदा में डाल के गूंदने के लिए, तो आपको इसका ध्यान देना है। पहले हम मैदा डालेंगे बड़े थाले में। हमने एक्टिव इसको नीम गर्म पानी में इसे डिज़ोल्व करके रख लिया था, इसे भी हम मैदे में डालेंगे। सोडा डालें, नमक डालेंगे, मिल्क पाउडर डालेंगे, अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लें। दही डालेंगे, इसमें घी डालेंगे और थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए हमें एक सॉफ्ट आटा जैसे गूंद लेना है। आटा गूंदने के बाद में इसके ऊपर हम तेल लगा लेंगे और 2 घंटे के लिए इसे कवर करके रख देना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, आपको 2 घंटे के लिए इसे रखना है ताकि ये अच्छी तरह से राइज हो जाए, तभी आपका नान अच्छा बनेगा। 2 घंटे के बाद इसे आप पंच डाउन कर देंगे, इसकी पूरी हवा इसमें निकाल देना है आपको। एक बड़ा सा पोर्शन लेंगे, आप डिपेंड करता है आप जितना बड़ा नान बना रहे हैं। आटे को अंदर टक करते जाएंगे, इस तरह से अंदर की तरफ लेते जाएं, इसे फ्लैट करेंगे, इसे रोल कर लेना है हमें। थिक रोटी जैसी बनानी है हमें। आधे इंच का थिकनेस चाहिए हमें, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। जर्दी को हमने बीट कर लिया था, अंडे की जर्दी को। अब हम इसे नान के ऊपर लगा लेंगे। और सफ़ेद तिल को हम इसके ऊपर स्प्रिंकल कर लेंगे। ये दूसरा शेप बना रहे हैं हम। साइड से हम आप इसे फ्लैट करते जाएंगे और बीच में इसे उठान देंगे। अब हम इसके ऊपर भी अंडे की जर्दी लगाएंगे, तिल को स्प्रिंकल कर लें। नान को हम पहले पैन में रखेंगे, नॉनस्टिक पैन में। लो फ्लेम पे हमें इसे कुक कर लेना है। जब इसका बेस का कलर चेंज हो जाएगा तब हम इसे बेकिंग डिश में निकालेंगे। और इसे हमें माइक्रोवेव को प्रीहीट करके रख लिया था, इसे कन्वेक्शन मोड पे हम 25 मिनट के लिए इसे बेक कर लेंगे। ये हमने छोटे नान बनाए हैं, इसे भी हम बेक कर रहे हैं 25 मिनट के लिए। ये दूसरा मेथड है। बड़े पतीले में नमक डालेंगे और इसे हम नान को रख के 20 मिनट के लिए इसे बेक कर लेंगे। 20 मिनट के बाद ये नान तैयार है गैस के ऊपर। इसे ठंडा कर लेंगे। चलिए इसे चेक कर लेते हैं। ये नान को हमने गैस पे बनाया है। ये नान हमने माइक्रोवेव में बनाया है। चलिए इसे भी चेक करते हैं। देखिए कितना क्रिस्प बेस है इसका। इसे काट के चेक कर लेते हैं। देखिए कितना सॉफ्ट नान बना है ये। देखिए कितनी अच्छी जाली बनी है नान के अंदर। इसके ऊपर हम मेल्टेड बटर लगा लेंगे ताकि बहुत अच्छा शाइन आता है नान के ऊपर। होममेड नान तैयार है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।